Hey guys, welcome back to the channel. I hope all of you guys are doing extremely well. It's a new morning and we are in Chicago. Yes, हमने road trip किया from New Jersey to Chicago yesterday. It was like a 12-hour long drive, लेकिन बहुत ही smooth drive था. And we got here in Chicago. It's my first time in Chicago, guys. Like मैंने बहुत सारे cities explore किए in US, but I've never come to Chicago. And with the views of it, Chicago is a beautiful, beautiful city. I feel like almost New York jaisa hi vibe hai iska, very happening, very nice. So I'm so excited to be here. And filhal hum reh rahe apne friend Rishabh ke ghar mein. They were very sweet to offer us a place to stay. So yahan pe bahut achhi neend aayi. Now I've got ready. And yahan pe actually sunset jo hai 4:30 शाम को हो जाता है. सो वी हैव वेरी लेस डे लाइट टू गो आउटसाइड एंड एक्सप्लोर इन द डे बिकॉज इट्स द फर्स्ट डे टुडे. तो हम लोग ने आराम से उठे एंड वी लाइक आज का एक दिन चिल करेंगे. सो अभी आई एम गोना गो गेट रेडी सून बिकॉज 11 o'clock वी हैव टू हेड आउट टू एक्सप्लोर दिस वंडरफुल सिटी एंड वी आर गोना बी हियर फॉर द नेक्स्ट 4 days. सो इसलिए मैंने बोला कि मैं व्लॉग करूँगी एंड आई विल शेयर विद यू गाइज बिकॉज इन न्यू जर्सी इट वॉज वेरी वेरी चिल्ड आउट. मैंने सारी चीज़ों का मिनी व्लॉग बनाया तो वो आप देखते रहना. बट आई एम सो एक्साइटेड टू एक्सप्लोर दिस city, that too with Skyu. It's time for a shower. I'm all set. Nikhil bhi ready ho raha hai peeche. Good, good, good. Looking good. Nikhil ko dekhte na, he reminds me of Johnny Bravo. Johnny Bravo because of the hair. Yeah, because of your hair. Of my hair. And also because of the bulk that you have. Like you have a I don't have a bulk anymore. नहीं अभी नहीं है पर बहुत ज़्यादा बल्क है निखिल को. सो अंटिल आई स्टार्टेड डेटिंग निखिल मुझे समझा नहीं देना. आई रियलाइज कि निखिल किसी के जैसा तो दिखता है एंड आई रियलाइज ही लुक्स लाइक जॉनी ब्रावो. या एंड शिकागो में बहुत ज़्यादा ठंडी है एज़ कम्पेयर टू न्यू जर्सी न्यूयॉर्क. सो वी हैव टू बेसिकली या विंडी. सो वी हैव टू गेट क्या बोलते हैं उसको नाइसली लेयर्ड. सब जैकेट वैकेट सब पहना है. सो दैट्स आई एम वेयरिंग अ वेरी वेरी नॉर्मल जंपर एंड उसके अंदर आई वो रहा है वार्मर एंड ऊपर जैकेट. उस कपड़े इतने दिखने नहीं वाले. सो आई जस्ट वोर वेरी बेसिक क्लोथ्स एंड स्काई को भी हमने बहुत ही बेसिक कपड़े पहनाए एंड इसके ऊपर विल मेक हर वेयर हर -30 वाला जंप सूट. So she'll be covered. From where do you get things, Skyu? This is not our house. Rishabh bhaiya will throw you out. Hai na? Likhna hai. Number likh rahi hai aapka. Aur yahan pe jo oven hai wo thoda sa microwave jo hai thoda sa usko trust issues hai. Haan, thoda daba ke rakhna padta hai. That's how we make Skyu's milk hot on this trip. Roz bahar jaane se pehle we have to make sure ki Skyu has enough milk, food, biscuits, everything because wo bahut tantrums throw karne lagi aajkal because she's growing up. So that's why I'm like we make sure ki acha hai ki hum log abhi bhi sare doston ke ghar mein ruke hain. So we can easily use the microwave to make the milk hot or boil it. Uski khichdi bana sakte hain gas pe. Plus the best part is dishwasher hai to iske bottles bahut acche se sanitize hoke bahar aate hain. So as a mom I'm very very sorted this time and I feel nice ki iska you badi ho rahi hai because it's easier with her now somehow. One more year and you'll be more sorted. We'll be more sorted. We'll. Yeah. This year 2, next year 3, okay? Pink pink jacket gaadi mein hai na. Iska ha, uska pink jacket hai par yehi pehna dena. Inke sagar se drama kiya hai pehnne ke liye. We have a backup. Par ye jacket best hai. Humne last year jumpsuit hai. We got a jumpsuit from Switzerland. Switzerland mein li thi Mount Titlis se and tabhi bahut badi li thi nikle janmuch ke badi li thi because he was like maine bola kaam hi nahi aayega. Dusra winter mein iski kya height rahegi us hisab se le. वरना उस विंटर में तो कोई यूज है था ही नहीं. तो आई एम श्योर कि अभी ये इसको परफेक्टली आ जाएगा एंड इट्स जस्ट परफेक्ट टू सेव हर फ्रॉम द हार्श विंटर्स. अगर वो पहने आप लोग बोलते रहते हो कि Skyu को प्लीज कवर करो. अरे Skyu महारानी मानती नहीं है. शी इज नॉट लाइक द अदर किड. शी इज फियर्स ही नहीं. हमने पापा पे गई है वो. शी इज वेरी जमीन पे बिठा के पहनाने को ट्राई किया. प्यार से ट्राई किया ऐसा करके and this is Rishabh's beautiful house with so many windows. A dream, literally a dream with so many windows. Itni shararatein karti hai fir papa mujhe chillate hain. Very bad. So
विद द फर्स्ट लुक ऑफ द सिटी इट लुक्स वेरी सिमिलर टू न्यूयॉर्क. मुझे तो लगा कि मैं न्यूयॉर्क में ही आ गई हूँ, पर ऋषभ हमें बता रहा है कि ये न्यूयॉर्क से काफ़ी छोटा है एंड एक एंड से दूसरे एंड तक यू कैन जस्ट वॉक. एंड निखिल सेज, निखिल को एक्चुअली न्यूयॉर्क इज फेवरेट सिटी, बट निखिल जब से शिकागो आया बोलता है आई लाइक शिकागो मोर. सो न्यूयॉर्क इज स्टिल माय फेवरेट सिटी, आई लाइक द वाइब्स ऑफ शिकागो मोर. लेट्स सी अगर मुझे भी उतना पसंद आता है कि नहीं, बट इट इज़ अ ब्यूटिफुल ब्यूटिफुल सीनिक सिटी गाइस, लाइक बहुत सुंदर. अभी स्काई इतना रो रही थी, सो गई. फिर मैंने कहा छोड़ गाड़ी में सो रखते हैं उसको कार सीट पे, मतलब वो इतना रोने लगी तो हम बाहर लेके आए उसको. एंड वी आर कम टू व्हिच प्लेस, मॉन्ट्रोज हार्बर. एंड यहाँ पे जैसे ही इसने गूस को देखा तो बोलती है वाओ, सारे गम भूल गई वो. और जितनी बार ये रोती है ना, इतने आंसू निकाल निकाल के, एक शिकागो जितना बड़ा ओशन फिर हम पैदा कर सकते हैं स्काई लैंड करके. ठंडा हो जाएगा, इतनी ठंडी है ना कि लिटरली सब कुछ ऐसा कवर करना पड़ रहा है. थैंक गॉड की लेयर करके आई हूँ मैं आज, वरना मेरी तो हालत तो जाती है. आई थिंक आई नीड टू बाई वार्मर्स फॉर माई पैंट्स, बिकॉज ऊपर सब कुछ बिल्कुल ठंडी लग रही है बट नीचे का जो पैर है ना वो फ्रोजन हो रहा है. एंड यहाँ से जो व्यू है पीछे शिकागो स्काईलाइन की इज जस्ट ब्रेथ टेकिंग, वाओ. और मुझे निखिल बता रहा था कि समर में यहाँ पे फुल जैम पैक रहता है, तो समर में इसका वाइब एकदम एकदम बेस्ट होगा. व्यू एंजॉय करके बड़ा मजा आया, पर हाथ मेरे पूरे जम गए. एंड आई डोंट नो हाउ यार, स्कायू को तो ठंड लगती ही नहीं लगता है मुझे. पोल्ट्री पानी में लेके जाओ कनाडा की, माय गॉड. नहीं उसको बर्फ की आदत है, बर्फ से खेलती है घर में इसलिए उसको आदत है. कुछ खाते हैं, मेरे पेट में बिल्कुल खाना नहीं बचा है, सब बर्न हो गया ठंड के मारे. अभी हम करने जा रहे हैं फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट पेट पूजा, और हम लोगों को ले जा रहा है ये कोई इटालियन रेस्टोरेंट. खाना अच्छा मिलता है भैया वहाँ पे? इटालियो दे पास्ता रे, इटालियो दे पास्ता रे, इटालियो दे पास्ता, दे पास्ता. जो क्रॉसवे पे चलने वाला शॉट इज लाइक अनिवार्य शॉट जो हम हमेशा लेते हैं. एंड फॉर सम रीजन द परफेक्ट लाइटिंग ऑलवेज कम्स इन द मिडल ऑफ दीज क्रॉस पाथ्स, है ना. बैकग्राउंड अच्छा जाता है, ब्यूटीफुल लगता है ना. एंड माय हेयर इज लुकिंग गुड फाइनली. वैसे लगा था कि रेड कलर किया है पर रेड लग ही नहीं रहा है, बट अभी लग रहा है. गुड गुड गुड. जो सेटिस्फैक्शन इनडोर्स में आने के लिए मिलता है ना आफ्टर यू आर आउटडोर्स इन दिस कोल्ड वेदर, अच्छा लगता है. And the best part of being abroad at this time is full Christmassy vibes, guys. And मुझे Christmas बहुत ज़्यादा पसंद है, तो मुझे vibes भी बहुत ज़्यादा पसंद है. It's like just perfect. Puccini कौन पीता है? इसमें लिखा है Puccini. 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 ये पूरा Italian menu है, कुछ समझ में नहीं आ रहा क्या लिखा है भाई. Truffles 3 gram 50. Are you? What are you doing? ये था मोज़रेला चीज़ विद ब्रेड, और ये हमारे मार्गरिटा पिज़्ज़ा. सबसे सिंपल और अच्छा ऑप्शन हमको यही लगा. हमेशा बोलते हो प्लीज़ शो व्हाट यू गाइस ईट एंड एवरीथिंग, सो वी विल टेल यू हाउ नाइस दिस पिज़्ज़ा इज. इट्स सॉर्ट ऑफ अ लिटिल बिट ऑन द एक्सपेंसिव साइड देन न्यूयॉर्क, बट इट लुक्स वेरी वेरी डिलीशियस एंड काफ़ी बड़ा भी है. तो खा के बताइए कि कैसा है, पता है ये कैसा है. चीयर्स, चीयर्स. इटली जैसा ही लग रहा है एकदम. ना वो कैसा बताओ, बॉस पिज़्ज़ा इन द वर्ल्ड वैसे ही लग रहा है. वैसे ही है? अच्छा ही नहीं है? अच्छा है, अच्छा है, अच्छा है. देख के वैसे लग रहा है, उसको टाइम लगा था. ये बहुत अच्छा है, एकदम क्लासिक मार्गरिटा जैसा. टेस्टिंग एग्जैक्टली सेम लाइक दैट फर्स्ट पिज़्ज़ा शॉप दैट वी हैड इन इटली, मार्गरिटा.
उसने मैदा गर्म करके उसने चिपका दिया, उसने चीज नाम से 10 रुपए का चीज नहीं डाला, हमसे ले लो अमूल चीज था, हम 100 रुपए का दे देते ये पिज्जा खाया शोभित ने, आपने पेट नहीं भरा है और इतना सेटिस्फैक्शन वाला फीलिंग नहीं आया, सो $50 स्पेंड कर दिए इसका। तो ये क्या किया इनने, मैदा गरम किया, चटनी डाली टमाटर की, ऊपर से चीज डाला थोड़ा सा और चिपका दिया अपन को, और ये बोल रहे $50 है, $50 महीने भर का टिफिन आ जाता है मिला के निकल। It is expensive. इसलिए मैं बोला starting में it is expensive, but it's not that great. वहाँ पे किसी का पेट भरा नहीं, तो हम उसके opposite आए Shake Shack कुछ खाने के लिए, और यहाँ पे hopefully निखिल बोल रहा है कि Shake Shack बहुत अच्छा है, like I've never had Shake Shack even in Dubai, so this is gonna be my first time having Shake Shack. पर या गाइस, यहाँ पे हम लोग कुछ, मैं चिकन बर्गर लिया है, कोई तो स्पाइसी फ्राइज है, और निखिल ने अपना वेज और शोभित ने भी अपना वेज ले लिया है। निकालना है उसको, निकाल ही खुद ही सब सीख गई है वो, चेन खुद खोला उसने, अरे चेन है उसको खोलना सब आता है बराबर, गर्म हो गई थी पूरी अंदर, सब लोगों ने इतना पेट भर के खाया ना गाइस Shake Shack में। Shake Shack एक्चुअली अच्छा है, मैंने कभी खाया नहीं था, बट देयर बर्गर वाज नाइस, द फ्राइज वर नाइस, सिर्फ फ्राइज में स्पाइसी के नाम पे सिर्फ लाल मिर्च पाउडर ऐसा छिड़क के दे दिया, बट इट वाज नाइस। एंड इन लोगों तो कोई लोग ने चॉकलेट मिल्क शेक मंगाया था, चॉकलेट मिल्क शेक के बदले दीदी ने पूरा ऊपर तक चॉकलेट आइसक्रीम भर के दे दी, पिघलाते रहो खाते रहो पीते रहो। स्काई को भी अच्छा लगा, निखिल को भी अच्छा लगा, ऋषभ को भी और शोभित को भी, मैं चॉकलेट आइसक्रीम खाती नहीं तो मैंने नहीं खाया, बट यार इट वाज नाइस, दिस वाज बेटर देन द पिज्जा प्लेस एनी डे, और बिल भी कम हुआ गाइस हमारा, यहाँ पे $25 कम हुआ है यहाँ पे, यस मजा आ गया। अभी आप लोग सोचते होंगे कि मैकडॉनल्ड्स और यहाँ पे खाने का बिल कितना आता होगा US में, यहाँ पे 3-4 हज़ार रुपये बिल बन जाते हैं एक बार मैकडॉनल्ड्स या बर्गर किंग या कहीं पे भी जाने के लिए, इतना महंगा है ये कंपेयर टू इंडिया। That's how a pregnant man looks. ये देखो गाइस, बिल्कुल ऐसी लग रही थी मैं जब स्काई पेट के अंदर थी, जैकेट उसको पहनना नहीं है, बस ड्रामा कर। चलो जो रोड ट्रिप अभी ऑफिशियली स्टार्ट हो गया है, तो उसके लिए हम कुछ सामान लेने आए, तो ऋषभ हमारे दुकान पे लेके आया जहाँ पे सारी कैंपिंग की सामान मिलती है बेसिकली, सो हम लोग को चूल्हा और ये ना वो ना बर्तन चाहिए, सो दैट वी कैन कुक व्हाइल वी आर रोड ट्रिपिंग, तो बस वही लेने को आए हम लोग। मिनी सिलेंडर इससे खाना बनेगा, चूल्हा जलेगा हमारा, क्या बनेगा हाँ इससे में तो होता है, इसमें क्या बनेगा भाई मेरे, इसके अंदर हम लोग के लिए क्या, इसमें तो स्काई का खाना हो जाएगा सिर्फ, हाँ स्काई के लिए हो, हम लोग कुछ नहीं खाते इसमें से। तो शाम के 5 बजे इट्स ऑलरेडी सो डार्क आउटसाइड, तो हम 1 घंटे पहले वापस आ गए कि थोड़े टाइम घर पे रेस्ट करते हैं फिर बाहर जाएंगे, बिकॉज इट्स लाइक सो कोल्ड, एंड जब भी बाहर आते हैं लाइक अमेरिका कनाडा भी नहीं पता क्यों देसी चाय पीने का बहुत ही अलग मज़ा है, सो मैं अपने लिए अभी चाय बना रही हूँ बिकॉज आई जस्ट वॉन्ट अ ड्रिंक टी, तो इलायची वाली अपनी फेवरेट चाय बना के पीऊँगी अकेले मस्त मज़े में। इतना बढ़िया टेस्टी घर का खाना बना था, लिटरली माई माउथ वॉज वॉटरिंग एंड आई फील अमेजिंग कि
आज हम घर का खाना खा पाए, बिकॉज इतने दिनों से कितनी बार हम बाहर खाते रहते हैं, बर्गर पिज्ज़ा ये ना वो ना. सो टुडे आई वाज लाइक जस्ट हैप्पी दैट आई फाइनली मेड फूड एंड वी एट अ नाइस नाइस हेल्दी डिनर. टुडे इज डे टू इन शिकागो एंड आज फिर से बहुत ज़्यादा बारिश और ग्लूमी वेदर है बाहर. इट्स ऑल्सो वेरी कोल्ड. तो हमने डिसाइड किया कि हम ऐसा क्या करें, बिकॉज वी वॉन्ट टू गो टू द बीन इन शिकागो, पर वो अंडर कंस्ट्रक्शन है एट द मोमेंट, सो वी कांट गो देयर एंड वी आर हियर फॉर द नेक्स्ट मोर 3 days. सो हमने सोचा कि आज हम जाते हैं यहाँ का सबसे फेमस डिश खाने, विच इज़ कॉल्ड एज डीप डिश. आई डोंट नो व्हाट इट इज़, बट आई रियली वॉन्ट टू ट्राई, बिकॉज कोई जगह जाते हैं उसकी स्पेशलिटी तो ट्राई करनी चाहिए. सो वी गोना गो हैव द डीप डिश टुडे एंड देन वी आर गोइंग टू सम आउटलेट मॉल ऐसे ही. वैसे तो मुझे निखिल ने मना किया है शॉप करने से, बट देर इज़ दिस वन थिंग विच इज़ ऑन लाइक माई शॉपिंग लिस्ट जो मुझे चाहिए, तो अगर वो मुझे मिल जाएगा सो दैट्स दी ओनली थिंग आई एम गोना गेट फॉर माई सेल्फ. टुडे आई जस्ट लव हाउ माई मेकअप टर्न आउट. मैंने सारे नए नए प्रोडक्ट्स यूज़ किए जो मैंने यहाँ से खरीदे, सो इट्स लुकिंग वेरी नाइस एंड आई एम सो हैप्पी विद द वे इट टर्न आउट. आधा घंटा ट्रैवल करने के बाद हम पहुँच चुके हैं जियोर्डानोस. यहाँ पे मिलता है डीप डिश और स्काई जो है सो गए. कितने परसेंट सो गए? भाड़ में ये दुनिया मजा हारमोनिया. किले डीप डिश खाया है. इज इट नाइस? It's very cheesy, but it's nice. Hello, guys. I'm very excited to meet you. How you guys doing today? Very good. How are you? Doing good. My name is Raj. I'm your waiter. I'm very excited to have the deep dish. I love pizza, and I'm guessing that pizza jaisa hi hai. So let's see how tasty it is. Main sach bataungi ki it's very cheesy. Achha hai. Happy ko to bahut pasand aaya tha. लेकिन हमने उस टाइम कुछ खा लिया था करके मैंने ज्यादा कुछ पैसे चखा. निखिल बोलता है वो खाने के बाद स्लीपिंग की दवाई लेनी पड़ती, नींद आ जाती खुद, बिकॉज़ वो बहुत हैवी है. इसलिए मैं तो नहीं खा रहा भाई. I would eat something nice, high protein. Okay. And garlic fries for everyone. In front of them, right? Yeah. And then you like. Thank you. You're welcome. मैंने एक पीस जस्ट खत्म किया इस डीप डिश का. बहुत टेस्टी था, मजा आ गया खाने के लिए. But I cannot afford eating, and I don't. मेरे पेट में जाएगा ही नहीं. The second piece. तो बस एक पीस में पेट भर गया है मेरा, guys. Group में आके खाना ये डिश. वरना पूरे पैसे बर्बाद है, कुछ एक के ऊपर तो जाएगा नहीं पेट में. इसके लिए डीप डिश, गहरा डिश. गाइस आज हम फाइनली आए हैं फैशन आउटलेट्स ऑफ शिकागो. आउटलेट मॉल में ना सारे ब्रांड्स बहुत अच्छे डील्स पे मिलते हैं, एंड ऑल्सो बिकॉज वेयर टूवर्ड्स द एंड ऑफ द ईयर, तो और भी अच्छी अच्छी सामान यहाँ पे मिल रही है. सो हमने बोला आज कुछ आउटडोर कर नहीं सकते, सो लेट्स गो टू द मॉल. ये स्कायू का आजकल नया ड्रामा है, सब उठा के रखो फुल टाइम. तो शोभित को बहुत सारे गिफ्ट्स खरीदने हैं, तो हम जा रहे हैं कोच में. माइकल कोच में कोई था नहीं हेल्प करने के लिए. टैंट्रम्स चल रहे, पापा बैग नहीं दिला रहे. क्या स्कायू देख, तेरे लिए बैग ये वाला अच्छा लगेगा. मुझे एक बैग चाहिए टोरी बूथ से, सो लेट्स सी इफ आई गेट इट. गाइज एट द शॉपिंग आई वॉन्टेड अ बैग बट आई डिडंट फाइंड इट, सो मुझे पता चला कि दैट वॉज अ स्पेशल एडिशन बैग एंड दैट वेंट आउट ऑफ स्टॉक फ्रॉम एवरीवेयर, और मुझे वो सचमुच में चाहिए था. सो आई प्लेस्ड एन ऑर्डर ऑनलाइन एंड यू वोंट बिलीव मी गाइज, लाइक मुझे ग्रीन कलर में चाहिए था पर वो नहीं मिला, बट आई गॉट इट सम इन अ येलोइश ग्रीन कलर, नियॉनिश टाइप, एंड दैट वॉज द ओनली पीस लेफ्ट ऑनलाइन इन अमेरिका, एंड आई वॉज लाइक आई वॉन्ट गेट इट. सो आई ऑर्डर इट, मुझे दो दिन में आएगा. And I'm so excited to get it. Anyways, guys, that's it for this vlog. I hope you guys enjoyed watching it. And I will see you guys in the next one. Don't forget to hit the like button. Do subscribe to my channel. And see you soon.